दोस्तों यहाँ पर बूढ़ी माँ अपने पति का फोटो देखकर बहुत ज्यादा खुशी महसूस कर रही थी। तभी वहाँ पर एक शैतान लड़की आ जाती है और उस फोटो को फाड़ने लगती है। बूढ़ी माँ का बेटा ये सब करते देख लेता है। इस लड़के को अपनी बूढ़ी माँ का दुख देखा नहीं जाता और वो अपनी बूढ़ी माँ के लिए कुछ तो करना चाहता था। ये लड़का एक लकड़ी का टुकड़ा लेता है और उस पर शानदार सा कलाकारी करना शुरू कर देता है। देखकर बताओ मेरे यारे बंदा यहाँ क्या बना रहा है। खैर छोड़िए, हम आपके लिए और आसान बना दे रहे हैं जिससे कि आप देखकर बता पाओ कि यहाँ क्या बन रहा है। तो यहाँ पर गजब की कलाकारी के साथ मुंह, आंख और पूरी तरह से चेहरे को अच्छी तरह से बनाया जा रहा है। जब तक ये लड़का कलाकारी दिखा रहा है आप इससे भी बड़ा कलाकार हो। तो कैसे, वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इसका कोई पैसा नहीं लगता। जी हाँ, तो मेरे यार लड़का तो यहाँ पर अपने पिताजी का चेहरा तैयार कर रहा था जिसे देखकर इसकी माँ खुश हो जाती है।